चलती हुई गाड़ी आपकी वाइब्रेशन कर रही है, जैसे आप एक्सीलरेटर से पाँव उठाते हैं वाइब्रेशन खत्म हो जाती है। तो इसकी सॉल्यूशन मैं आपको बताता हूँ। ये गाड़ी के एक्सल हैं, एक्सल रॉड, और ये गाड़ी का आउटर है। इस जब कटाई में आवाज करता है तो ये आवाज करता है, और जब सीधे चलते हुए आवाज आती है या वाइब्रेशन आती है तो ये अंदर वाले जो कि गियर के साथ लगे होते हैं कुप्पे, इनकी आवाज आती है। मैं आपको दिखाता हूँ। एक तो इस गाड़ी के ये कुप्पे जो हैं, इनके ऊपर से बैरिंग टूटे हुए हैं। ये 3 बैरिंग और तीनों के तीनों टूटे हुए हैं। ये बैरिंग लेफ्ट साइड के हैं और ये राइट साइड के। राइट साइड के बैरिंग ठीक है, लेकिन लेफ्ट साइड के तीनों बैरिंग टूटे हुए हैं। जब तक ये बैरिंग नई नहीं डलेंगे, ये ऊपर से स्टारी नई नहीं डलेगी, तब तक ये गाड़ी की वाइब्रेशन ठीक नहीं होगी। तो अगर आपकी गाड़ी भी चलते हुए वाइब्रेशन कर रही है और पाँव उठाने से खत्म हो जाती है, तो आप अपनी गाड़ी का एक्सल कुप्पे जो होते हैं, ये कुप्पा होता है और ये एक्सल की स्टारी होती है, जिसे मदानी के नाम से भी लोग जानते हैं। तो ये चेंज कर दें, आपकी गाड़ी का वाइब्रेशन वाला मसला सॉल्व हो जाएगा। ऑटो केयर, EFI इलेक्शन एंड कार रेसिंग। अल्लाह हाफिज़।